बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर अनवारुल हक है और मैं आपको आज ये बताऊंगा कि हमें खराटे क्यों आते हैं या कैसे आते हैं। खराटे हमारा सांस आम तौर पे गुज़रता रहता है, लेकिन जब रास्ता तंग हो जाता है तो हमारा जिस्म का कोई हिस्सा जो सांस के रास्ते में आता है वो फड़फड़ाना शुरू कर देता है, तो खराटे आना शुरू हो जाते हैं। खराटों की बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, जैसा कि नाक बंद होना, नाक की हड्डी टेढ़ी हो या नाक के अंदर किसी किस्म की गदूदें हों, कोई ट्यूमर हो और नाक बंदे का बंद हो, तो उस वजह से खराटे आ सकते हैं। उसके अलावा अगर आपका गला तंग हो, गले के अंदर कोई नॉर्मली तंग, अल्लाह की तरफ से तंग हो, उम्र की वजह से तंग हो, ज़ुबान का साइज़ बड़ा हो या आपके गले में बड़े बड़े टॉन्सिल्स हों जो सांस की को गुज़रने में रुकावट पैदा करते हों, तो भी खराटे आ सकते हैं। इसके अलावा नाक के पीछे एक गदूद होती है, एक्सरे में जो आप देख रहे हैं, उस गदूद की वजह से भी हमें अगर वो रास्ता बंद कर रहा हो तो खराटे आना शुरू हो जाते हैं। नाक की एलर्जी की वजह से नाक छींकें आती हों, पानी आता हो, नाक बंद रहता हो, तो भी खराटे आ सकते हैं। मोटापा एक बहुत बड़ी वजह है। मोटापे की वजह के साथ साथ जैसे बाहर की तरफ चर्बी आती है, इसी तरह हमारे गले की तरफ भी चर्बी बढ़ती है और वो सांस के रास्ते को तंग कर देती है, और उस सांस के रास्ते के तंग होने की वजह से हमारे सॉफ्ट टिश्यूज़, जो नरम गोश्त होता है, वो वाइब्रेट करना शुरू कर देता है हवा के साथ, सांस के साथ, तो उससे भी खराटे आना शुरू हो जाते हैं। उसके अलावा अगर किसी की गर्दन मोटी हो और गर्दन छोटी हो तो उनमें भी खराटे आने के ज़्यादा चांसेस होते हैं और सांस बंद होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। खराटे आते कैसे हैं? आमतौर पे जब हवा जो है हमारे सांस के रास्ते में गुज़रती है और कोई भी सॉफ्ट टिश्यू जो उसको तंग कर रहा होता है और वो वाइब्रेशन शुरू कर देता है, तो खराटे आना शुरू हो जाते हैं। नॉर्मली हम नाक या मुंह के ज़रिए सांस लेते रहते हैं और सांस हमारे नाक से होता हुआ हमारी सांस की नाली से फेफड़ों में जाता रहता है, लेकिन अगर ये रास्ता तंग हो जाए और फिर ये हवा के साथ, सांस के साथ ये फड़फड़ाना शुरू कर दे, तो खराटे आना शुरू हो जाते हैं। खराटे सीरियस आमतौर पे नहीं होते। खराटे बच्चों को भी, छोटों को आते हैं, बड़ों को भी आते हैं, हर उम्र के लोगों को थोड़े बहुत खराटे आते हैं, ज़्यादा सीरियस नहीं होते। लेकिन अगर खराटे बहुत ज़्यादा हों तो वो आपके साथ सोने वालों की नींद को शदीद ख़राब करते हैं। लेकिन उसके अलावा भी हो सकता है फिर भी वो सीरियस ना हो, लेकिन कुछ ऐसी अलामात होती हैं जिनकी वजह से हमें ये पता चल जाता है कि खराटे सीरियस भी हो सकते हैं। अगर सांस बंद होना शुरू हो जाए तो खराटे सीरियस हो सकते हैं। खराटों के सीरियस होने की और जो आम अलामात हैं कि अगर इंसान को सुबह के वक्त, दिन के वक्त काम करते हुए, जैसे रूटीन के अंदर टीवी देखता हुआ बंदा सो जाए, काम करता हुआ सो जाए, डॉक्टर मरीज़ चेक करते हुए सो जाते हैं, और अगर उसके अलावा जो दूसरे लोग हैं वो ड्राइविंग करते हुए जब चलाते चलाते सो जाते हैं, गाड़ी के अंदर, तो फिर भी इंसान कंफर्टेबल पोजीशन में होता है। लेकिन जिनको ज़्यादा शदीद बीमारी होती है वो इवन मोटरसाइकिल चलाते हुए भी सो जाते हैं, और उनमें देखिए इस तरह, और मशीन चलाते हुए सो जाते हैं। इस तरह डिफरेंट किस्म के ख़दशात होते हैं। आप अपने लिए भी ख़तरा हैं और बाकी जो आपके दूसरे लोग हैं उनके लिए भी आप ख़तरे का बायस हो सकते हैं। अगर इंसान सुबह को, रात को सोता रहता हो और सुबह को फ्रेश ना होता हो, तो भी खराटों के सीरियस होने की एक अलामत हो सकती है। और दिन को बग़ैर वजह के थकावट महसूस करता हो या याददाश्त कमज़ोर हो रही हो तो भी, और साथ खराटे आते हों, तो खराटों के सीरियस होने की खराटे सीरियस हो सकते हैं। खराटे
मैंने जैसा कि बताया आमतौर पे सीरियस नहीं होते और हमें नाक से सांस आता रहता है, लेकिन कई दफ़ा सांस आप जैसे देख रहे हैं मुकम्मल बंद हो जाता है, तो ऊपर का सांस ऊपर रह जाता है और नीचे का नीचे रह जाता है, और हमारे जिस्म को, हमारे फेफड़ों तक सांस नहीं पहुंचता, जिस्म में ऑक्सीजन की मिकदार कम हो जाती है, और इस बीमारी को हम ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया बोलते हैं। और इस बीमारी की वजह से, ये एक शदीद बीमारी है और इसकी वजह से इंसान को फिर वो हड़बड़ा कर उठता है कई दफ़ा, और किसी हद तक अगर 2, 4, 6 दफ़ा दिन के रात को सांस बंदे का बंद होता हो तो फिर भी काम चलता रहता है। हम उसको माइल्ड ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहते हैं। लेकिन अगर मॉडरेट या सीवियर स्लीप एपनिया हो तो उसको इलाज की ज़रूरत होती है। कई दफ़ा ऐसा सांस बंद होता है कि वो आखिरी सांस भी साबित हो सकता है। तो खराटों के इलाज के लिए सबसे पहले ज़रूरी चीज़ है कि इसकी तशख़ीस की जाए। इसकी तशख़ीस में सबसे पहले तो किसी नाक कान गले के डॉक्टर से आप अपना मुआयना कराएं, ताकि कोई ऐसी वजह ना हो कि जिस वजह से, कोई ऐसी बड़ी हुई चीज़ जिस वजह से कि आपको कोई सांस बंद होता हो। और उसके अलावा अगर आपके सांस बंद होने की वजह मोटापा है तो उसका इलाज होना चाहिए। वैसे फिर इसका एक साइंटिफिक तरीके से इसकी तशख़ीस होती है कि रात को मरीज़ को मुख्तलिफ़ किस्म की गैजेट्स लगा दी जाती हैं जो उसकी ऑक्सीजन की पूरी रात उसकी ऑक्सीजन सैचुरेशन को देखती हैं। ऑक्सीजन सैचुरेशन के अलावा उसके दिल की धड़कन, उसकी ECG, उसके दिमाग की एक्टिविटी, उसके मसल्स की मूवमेंट, सांस लेने की पूरी एक्टिविटी, इन सारी एक्टिविटीज़ को एट वन टाइम वो मशीन रिकॉर्ड करती रहती है और सुबह को उस मशीन को उतार लिया जाता है और फिर वो जितना रिकॉर्ड होता है उसका मुआयना किया जाता है और एक रिपोर्ट तैयार की जाती है। तो उससे हमें ये पता चलता है कि रात को ऑक्सीजन, सांस कितनी दफ़ा बंद हुआ, ऑक्सीजन कितनी कम हुई और कितनी देर कम रही, उसका दिल पे क्या असर हुआ। तो उसकी वजह से फिर हम ये डिसाइड करते हैं कि फ़र्दर किसी मशीन या किसी और तरीके से मरीज़ के इलाज की ज़रूरत तो नहीं है। आपका बहुत शुक्रिया। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसके अलावा नाक कान गले की वीडियो मेरा हेल्थ केयर चैनल के ऊपर आपको मिलेंगी, वो भी आप देख सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।